दोस्तों, आज मैं आप लोगों को खांसी के लिए 5 सबसे बेस्ट कफ सिरप के बारे में बताने वाला हूं, जिसे एडल्ट खाना खाने के बाद 10 ml दिन में 3 बार ले सकते हैं। लेकिन गर्भवती महिला और ब्रेस्ट फीडिंग मदर डॉक्टर के सलाह से ही इस कफ सिरप का इस्तेमाल करें। तो नंबर 1 पर आता है गिरलिंग टस, नंबर 2 पर आता है बेनाड्रिल, नंबर 3 पर आता है मैकबेरी, नंबर 4 पर आता है रिवास, नंबर 5 पर आता है एस्कॉरिल LS। तो इसी प्रकार की मेडिसिन की जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब, शेयर और लाइक जरूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।